अरे भाई, हाँ भाई। आपके लिए ना एक न्यू चैलेंज आया है रूबिक्स क्यूब का। क्या? आपको इस पे ना जापान का फ्लैग बनाना है, बना लोगे? दिखाओ। इतना आसान? अरे आप तो बना ही नहीं पाओगे। अरे बना दूंगा। ये देखो। यार वाह यार अरे भाई, आपने तो बना दिया। ये तो आपके टी शर्ट के कलर से भी मैच हो रहा है। वाह यार अरे भाई, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करिए। अरे भाई, हाँ भाई। कहाँ से आ रहे हो आप? कुछ नहीं, स्कूल से आ रहा हूँ। अरे भाई, आप इस बार फीफा में किस टीम को सपोर्ट कर रहे हो? फीफा में हाँ, अर्जेंटीना को। तो इस पे अर्जेंटीना का फ्लैग बना दो फिर। अर्जेंटीना का हाँ, ट्राई करता हूँ। कर लो ट्राई। ये देखो। दिखाना। वाह यार अरे भाई, कमाल कर दिया आपने तो। आप भी कमेंट में बताइए आप किस टीम को सपोर्ट कर रहे हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। बाय। बाय। आरफ भाई, हाँ भाई। आप इस रूबिक्स क्यूब पे मेरे लिए बांग्लादेश का फ्लैग बना दोगे? चैलेंज है। बांग्लादेश का फ्लैग आप तो कर ही नहीं पाओगे ये चैलेंज। दिखाओ, ट्राई करता हूँ। ये देखो। वाह यार आरफ भाई, कमाल कर दिया आपने तो। थैंक यू आरफ भाई, बाय। बाय।